अरे बाप रे बाप, ये क्या, मेरा सारा शरबत तो बह रहा है। इसे जल्दी से रोकना पड़ेगा, नहीं तो सारा शरबत गिर जाएगा। तो मेरा राजू बेटा क्या पिएगा? अब क्या करूँ यार जिससे ये शरबत गिरना बंद हो जाए, कुछ समझ नहीं आ रहा। अरे वहाँ पर कुछ है, चलो चलकर देखती हूँ। अरे ये तो कैंची और टेप है, चलो मैं इसी से एक शरबत रोकने वाला गैजेट बनाती हूँ। उससे पहले दोस्तों, आप महादेव और अल्लाह में से किसे सबसे ज्यादा प्यार करते हो? महादेव से प्यार करने वाले इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दें और अल्लाह से प्यार करने वाले इस वीडियो को सब्सक्राइब करके शेयर कर दें। चलो मेरा गैजेट बन गया। चलो अब जल्दी से जाकर उस पाइप में इस कोलगेट को अच्छे से टेप से बंद देती हूँ। और ये देखो मेरा शरबत गिरना बंद हो गया।